या फिर ये इस टाइप का फैब्रिक जो हम लोगों के पास है ना, इस तरह का दे सकते हैं, फुल घेरे वाला, और उसकी भी यहाँ पे रफल्स दे सकते हैं। वेयर इज डॉगी डॉगी डॉगी? हम लोग ऐसे देते हैं ताकि आपके थोड़ा पैर थोड़ा दिखेगा और ऐसा रहेगा। आपको अगर अलाउ है तो, आप गाँव में जा रहे हैं तो अगर अलाउ है तो सही लगता है।